ये पागल खाना चलाते हुए तकरीबन 20 साल हो गए होंगे। सर आपको कैसे पता चलता है कि आदमी ये पागल है या नॉर्मल है? इसके लिए हमने पागल खाने में एक वॉशिंग मशीन रख रखी है पानी से भरकर। तो हम अगले को बोलते हैं कि आपके पास एक बाल्टी है, एक मग्गा है और एक चम्मच है, तो आप किस चीज से सबसे पहले वॉशिंग मशीन का पानी बाहर निकालोगे? सर ये तो नॉर्मल सी बात है कि जल्दी पानी तो बाल्टी से ही निकलेगा। जी नहीं, पानी तो अगर नॉर्मल आदमी है तो वॉशिंग मशीन की पाइप से निकालेगा। अरे रामो, इनको बेड नंबर 45 देना पत्रकार जी को। सर मैं तो पत्रकार हूँ। पत्रकार पागल नहीं होते क्या? अरे सर एक बार तो